الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه سبحان الله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له سبحان الله ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وأولانا وأشرفنا ونور عيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسراجا منيرا صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بارگاہ رسالت میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم رسول اور آل رسول پر ایک مرتبہ اور ہدیہ درود پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا جد الحسن والحسین وعلی سیدنا جد الحسن والحسین نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور باواز بلند صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ بڑے سے بڑا خطیب مقرر اوریٹر ہو بڑی مشکل میں آ جاتا ہے جب کوئی بڑا آدمی اس کو بڑا بنا کر پیش کر دے سید محمد ہاشمی آپ کے سامنے آنے والے ہیں چلو بھئی مولانا مولوی بھی لگا تو چل جائے گا لیکن حضرت علامہ مزمل شاہ صاحب جس انداز سے مجھے آپ کے سامنے پیش کیا ہے اور جس شکل میں مجھے متعارف کرایا ہے میں اب اس شکل کو بچانے میں مصروف رہوں گا پوری تقریر میں آبرو بچانا مشکل ہو گیا لیکن ہم کو اس سے تھوڑی مطلب ہے کہ ہم کیا نہیں ہیں ہمارے لئے تو یہی تسلی کی بات ہے کہ جماعت کے ایک ذمہ دار نے ذمہ داری کے لائق سمجھ کر ذمہ دار کہہ کے بلایا ہے اب یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ ہماری ذمہ داری کہاں تک چلے اور پھر مزمل تو مزمل ہے ڈھانپ بھی لے اور لوگوں کو چھپا بھی لے یہ تو اس اپنے جد کریم سے ہی ان کو یہ ادا ملی ہے میں تو یہ جانتا ہوں کہ دیکھنے میں کوئی بھی منظر ہو بات تو آپ ہی کی چلتی ہے آپ نے چاہا کہ ابو جہل کی شکل میں بشر کلمہ نہ پڑھے لیکن آپ نے جب یہ چاہا کہ اس کی مٹھی میں حجر پڑھے تو کنکریوں نے تو پڑھ لیا مگر اس دیوانے نے نہیں پڑھا سب باتیں تو مرضی کی ہیں ہماری ساری باتیں عرضی کی ہیں میں پھر انشاءاللہ مانچسٹر آؤں گا کونسی تاریخ ہے وہ 26 کو مغرب بعد آپ کو تفصیل معلوم ہو جائے گی میں پھر مانچسٹر میں آ رہا ہوں آپ اپنے چیسٹ کو مضبوط رکھئے تاکہ ہم بھی مان جائیں کہ یہاں چیسٹ ہے
और चेस्ट वाला चेस्टर होता है, मान लिया तो मैनचेस्टर। ये बर्दस्ता हुआ ख्याल आ। मैंने जिस आयते करीमा की तलावत से अपने को मुशर्रफ किया है, टू वर्ड्स ओनली अपली कुरान सराजम मुनीरा, लेकिन पूरी आयत समझो, सुन लो बरकत के लिए भी और अपने माइंड को ज्वाइंट करने के लिए भी। या यूहन्नबी इन्ना अरसलना का शाहिदों व मुबशिरों व नजीर व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा। नबी, हमने आपको शाहिद बनाया है, मुबशिर बनाया है, नजीर बनाया है। दाइयल अल्लाह बनाया और सराजे मुनीर बनाया। दूसरे लफ्जों में यूं कह सकते हो, गैब की खबरें बताने वाले, हमने तुम्हें चश्मदीद गवाह बनाकर यानी हाजिर नाजिर बनाकर तुम्हें खुशखबरी सुनाने वाला, अल्लाह से डराने वाला और रब की तरफ रब के हुक्म से बुलाने वाला और रोशन सूरज बना के भेजा है, चमकता सूरज बना के भेजा है, रोशन चराग बना के। इसमें जो कुछ कह रहा है वो अल्लाह कह रहा है, अल्लाह और नबी के बारे में कह रहा है। अरसलना का शाहिदों व मुबशिरों व नजीरा दायन इलल्लाह सराजम मुनीरा, ये पांच सिफतें रसूल की। अल्लाह कह रहा है रसूल से, प्लीज कंसंट्रेट योर माइंड, खुदा ने नबी की पांच बातें नबी को बताई। ए नबी तुम शाहिद हो, ए नबी तुम मुबशिर हो, तुम नजीर हो, तुम दाइयल अल्लाह हो, तुम सराजे मुनीर हो। ये अल्लाह नबी से नबी की बात कर रहा है, यानी अल्लाह जो इंट्रोडक्शन दे रहा है वो नबी को नबी से अल्लाह इंट्रोड्यूस करे कि तुम्हारे अंदर ये सिफतें हैं। हालांकि इंट्रोडक्शन में ऐसा नहीं होता, मेरा इंट्रोडक्शन हजरत अल्लामा सैयद मुज़म्मिल हुसैन शाह साहब क़िबला कर रहे थे आपसे, ताकि अगर कोई न जानता हो तो जान जाए। हम कहीं गए, अनजान जगह पर गए, सड़क पर मिले, दाढ़ी देखा, चेहरा देखा, चमकता चेहरा देखा, अंदर का कोई दाग चेहरे पर नहीं है। चमकता हुआ नूरानी चेहरा देखा, मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम क्या है, व्हाट्स योर नेम, क्योंकि मैं नाम नहीं जानता था तो नाम पूछा, मैं एड्रेस नहीं जानता था तो एड्रेस पूछा। तो अनजान को इंट्रोडक्शन चाहिए, नामालूम को नॉलेज चाहिए, अन इंट्रोड्यूस्ड को इंट्रोडक्शन चाहिए, वेल नोन को कैसा। अब अगर यही शाह साहब क़िबला खड़े होकर के मुझसे कहते, हाशमी मियां तुम सुनो, यो हाशमी लिसन मी, यू आर सन ऑफ मुहद्दिस आजम को छोजी, ग्रैंड सन ऑफ गौसे आजम, यू बिलोंग टू मखदूम सुल्तान से दशम जहांगीर सबनानी, यू आर डिसेंडेंट ऑफ इमाम हसन, यू बॉर्न एट पिछौछा शरीफ, यू लर्न इन जामे नईमिया मुरादाबाद मुबारकपुर अशरफिया इन जामे अरबिया सुल्तानपुर। मैं कहूंगा हजरत वाई आर यू वेस्टिंग योर टाइम, अरे मैं कौन हूं मुझे मालूम है, मेरा बाप कौन है मालूम है, दादा भी मालूम है, जगह भी मालूम है, डिग्री भी मालूम है, स्कूल भी मालूम है। अगर आपको इंट्रोडक्शन कराना है हजरत तो उससे कराओ जो हाशमी को ना जानता हो, जो हाशमी की क्वालिटी ना जानता हो। इलाहा लालमीन खुदा मुझे माफ फरमा, तुझे नबी का ही जिक्र करना था तो उन बेखबरों को खबर दिया होता कि शाहिद हैं, काफिरों से कहा होता कि ये मुबशिर हैं, ये नजीर हैं, दाइयल अल्लाह हैं, सराजे मुनीर हैं। अनजानों को जानकारी दी होती, बेखबरों को खबर दिया होता, जो मुतारफ नहीं है उनसे तारुफ कराया होता,
اور یہ بات تو رسول سے کہہ رہا ہے، رسول ہم نے تمہیں شاہد بنایا، مبشر بنایا، نذیر بنایا، کہ رسول کو نہیں معلوم تھا میں شاہد ہوں؟ کیا نبی کو خبر نہیں تھی میں مبشر ہوں؟ کیا نبی یہ نہیں جانتے تھے میں نذیر ہوں؟ اگر نہیں جانتے ہوتے میں شاہد نہ ہوتا تو شہادت کیوں دے رہے تھے؟ وہ گواہی کیوں دے رہے تھے؟ مبشر ہونے کا علم نہ ہوتا تو جنت کی بشارتیں کیوں دے رہے تھے؟ اور نذیر ہونے کا علم نہ ہوتا تو خدا سے ڈرا کیوں رہے تھے؟ اور داعی اللہ نہ ہوتے تو بولا کیوں رہے تھے؟ اور سراج منیر نہ ہوتے تو چمک کیوں رہے تھے؟ تو ہاشمی کو معلوم ہے کہ میرا نام سید محمد ہاشمی ہے، میرے باپ کا نام سید محمد ہے، میرے دادا کا نام سید دادا شرف ہے، میرے پردادا کا نام سید فضل حسین ہے، ان کے باپ کا نام سید منصب علی ہے، اب کا امام حسن تک گناؤں؟ سب معلوم ہے. تو اب اگر کوئی یہ کہتا ہا�ٹی میاں تمہارے باپ کا نام یہ ہے، تمہارے دادا کا نام تھا، میں نے کہا یار بتانا ہے تو جا کر کے غیر مسلموں کو بتاؤ جو نہیں جانتے. بتانا ہے تو وہ میرا ایک پڑوسی نیا نیا ہے، اسے نہیں معلوم، اس کو جا کے بتا دے. ابھی ابھی جماعت چھوڑ کے آیا، ابھی ابھی دماغ صحیح ہوا، مگر وہ مجھے نہیں جانتا، جا اسے بتا دے. تو جو نہیں جانتا، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انٹروڈکشن کے لیے ضروری ہے کہ تم انٹروڈکشن اسی سے کراؤ جو ان نون ہو. یہ کیا بات ہے کہ نبی کو معلوم ہے میں شاہد ہوں، نبی جانتے ہیں کہ میں مبشر ہوں، میں نذیر ہوں، داعی اللہ ہوں، سراج منیر ہوں، نبی جانتے ہیں. اور اس جاننے والے نبی کو اللہ کہہ رہا ہے کہ تم شاہد ہو، تم مبشر ہو، تم نذیر ہو. یہ بات کہنی تھی تو یا ایھا النبی کہہ کر نہیں کہنا تھا، یا ایھا الناس کہنا چاہیے، لوگوں سے کہنا چاہیے، یا ایھا الذین کہنا تھا، اے لوگوں سنو نبی شاہد ہیں، اے انسانوں سنو نبی شاہد ہیں. مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ خدا لوگوں سے نہیں کہہ رہا ہے، نبی سے کہہ رہا ہے، نبی کی صفت نبی سے بیان کر رہا ہے. کیوں؟ کیوں؟ اس کا جواب سنو. اللہ علم الغیب ہے، اللہ علم الغیب والشہادہ ہے، اسے وہ بھی معلوم ہے جو گزر گیا، وہ بھی معلوم ہے جو گزر رہا ہے، وہ بھی معلوم ہے جو گزرنے والا ہے. اور وہ اللہ جو ہے کریٹر آف نیچر اینڈ ہیومن بینگ ہے، تو اس کو معلوم ہے کہ انسانوں کا نیچر کیا ہے، انسانوں کی سائیکولوجی کیا ہے. وہ علم الغیب ہے، اسے ہیومن سائیکولوجی معلوم ہے. جانتے ہیں ہیومن سائیکولوجی کیا ہے؟ یہ آدمی عجیب چیز ہے، اکیلے چاہے پکڑ کے کتنا ہی منوا لو، لیکن جب یہ جماعت ہو جائے، جب یہ گروہ ہو جائے، جب یہ پارٹی بن جائے، جب بھیڑ ہو، جب رش ہو، جب مجمع ہو، اور مجمع سے کوئی بات کہو تو چیلنج ہے میرا، نہ سب مانیں گے نہ سب انکار کریں گے، ڈیوائڈ ہو جائیں گے. یہ ہیومن سائیکولوجی ہے، تجربہ کر کے دیکھ لو. ایک مجمع اکٹھا کرو اور اس مجمع میں کہو اللہ ایک ہے، سب نہیں مانیں گے. چلو ہندوستان کرو اعلان اللہ ایک ہے، سب مان لیں تو ہم جانے کچھ نکلیں گے نا جو نہیں مانیں گے، بلکہ بیچارے دل میں وہی ہیں جو نہیں مانتے. دیکھ رہے ہیں آپ، اب وہ الیکشن کا پیریڈ ہوتا ہے، لوگ اپنے اپنے ووٹوں کی بات کرتے ہیں، ہمیں ووٹ دو، ہمیں ووٹ دو، ہم یہ دیں گے، ہم یہ دیں گے. پبلک کے بعد میں کئی جلسہ ختم ہو گیا. بہت ٹھیک کہہ رہا تھا، بہت صحیح کہہ رہا ہے، اسی کو جیتا دو مسئلہ پورا ہو جائے گا. دوسرا بولا جی نہیں، یہ خود نہیں بول رہا تھا، امریکہ بولوا رہا تھا، امریکہ بولوا رہا تھا، تجھ کو نہیں معلوم میں اندر کی بات جانتا ہوں. دیکھیے جھگڑا شروع ہو گیا. مجمع سے جب کوئی بات کہو گے، جب گروہ سے اور جماعت سے کوئی بات کہو گے تو نہ سب اس میں مانیں گے نہ سب انکار کریں گے، کچھ ماننے والے ہو جائیں گے، کچھ نہ ماننے والے. میں ایک ایسی مثال دیتا ہوں کہ زمین ہل جائے مگر مثال کو کوئی ہلا نہیں سکتا. جو اگزامپل دینے جا رہا ہوں، میرے نبی نے بھی ایک بڑی سچی بات لوگوں سے کہی تھی، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، بڑی سچی بات کہی تھی مگر لوگوں سے کہی. تو آپ نے دیکھا ہوا کیا، جب لوگوں سے کہا تو لوگ دو حصوں میں بٹ گئے، کچھ ماننے والے ہو گئے، کچھ نہ ماننے والے. ماننے والوں کو صحابہ کرام کے نام سے یاد کیا گیا، اور نہ ماننے والوں کو کفار قریش و مشرکین عرب کے نام سے. لیکن چونکہ میرے نبی نے یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو، بات چونکہ لوگوں سے کہی دی تو لوگ اپنی سائیکولوجی کے حساب سے دو حصوں میں ڈیوائڈ ہو گئے، کچھ ماننے والے، کچھ نہ ماننے والے. اللہ اس سائیکولوجی کا اچھی طرح سے جاننے والا، وہ جانتا ہے کہ اگر میں بندوں سے کچھ کہوں گا
तो बंदे में कुछ मानने वाले हो जाएंगे, कुछ ना मानने वाले। और ए मुस्तफा, यहां मैं तुम्हारे फजाइल बयान करना चाहता हूं, यहां मैं बंदों को मुखातब नहीं करूंगा, क्योंकि मैं इनकार को बर्दाश्त नहीं करूंगा, मैं इनकार को गवारा नहीं करूंगा। इसलिए मैं कहूंगा, तुम सुनोगे, न इधर से इनकार होगा ना उधर से इनकार। मैंने बनाया है, मैं जानता हूं तुम शाहिद हो। मैंने बनाया है, मैं जानता हूं तुम मुबशिर हो। मैंने बनाया है, मैं जानता हूं तुम नजीर हो। और तुम तो बन के आए हो, तुम्हें भी मालूम है कि शाहिद हो, तुम्हें भी मालूम है कि नजीर हो, तुम्हें भी मालूम है कि मुबशिर हो। तो मैं कहूं तुम सुनो, या अय्युहन नबी, मैं कहूं तुम सुनो, मैंने बनाया है, मैं क्यों इनकार करूंगा? तुम तो बने हो, तुम काहे को इनकार करोगे? इन बंदों को छोड़ो, इनमें दो जमात हो जाएगी, मानने वाले भी हो जाएंगे और ना मानने वाले। और मुझे इनकार फजाइल मुस्तफा गवारा नहीं, इसलिए इन बंदों को पुकारना भी गवारा नहीं। इस मोड़ पर पुकारना, इस मुकाम पर उन्हें आवाज देना मुझे गवारा नहीं। मुस्तफा तुम सुनो, अय्युहन नबी, हे नबी, ए नबी, ये वो ट्रांसलेशन हुआ, इज इट ट्रांसलेशन, नबी ए नबी, कहां ट्रांसलेशन हुआ? या का तो हो गया, नबी का तो रह गया। ये नबी वर्ड है, दिस इज द वर्ड ऑफ अरबिक लिटरेचर, दिस इज द वर्ड ऑफ अरबिक। अब व्हेन यू आर ट्रांसलेटिंग इन टू उर्दू, तो ट्रांसलेट वर्ड नबी इन टू उर्दू, या यो नबी ए नबी, नबी की जगह नबी, नबी इज नॉट प्रॉपर नाउन। वाई यू बिकेम अनेबल टू ट्रांसलेट इट? बोले अरबी ना आती होगी, अरबी कमजोर होगी, अरबिक लिटरेचर पुअर होगा, वीकनेस होगी लिटरेचर। हाँ, बेहतरीन अरबी जानता है, अल्हम्दुलिल्लाह के अलिफ से लेकर वन्नास के सीन तक 300 पारे का तर्जुमा किया, नबी का तर्जुमा नहीं किया, नबी का तर्जुमा नहीं किया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का तर्जुमा, वलद्दालीन तक का तर्जुमा किया, नबी का तर्जुमा नहीं किया। जानता जरूर है लेकिन तर्जुमा नहीं किया। जब तर्जुमा करना हो तो तर्जुमा जब करना पड़े नबी का, तो तर्जुमा करें मुजद्दिदे मिल्ला इमाम अहमद रजा, तर्जुमा करें मखदूमुल मिल्लत सैयद मोहम्मद कछौछवी, तर्जुमा करें गजालिया दौरा, तर्जुमा करें हजरत पीर करम अली शाह, तर्जुमा करें अहले सुन्नत। तुम नबी का तर्जुमा क्यों नहीं करते? तुम नबी का तर्जुमा क्यों नहीं करते? तो मेरे दोस्त, एक जुमला दे रहा हूं अपने इलाके का, ठीक लखनऊ फैजाबाद का, कैच कर लो। फील्डिंग अच्छी होनी चाहिए, बाल सर पर से ना गुजर जाए वरना सिक्सर हो जाएगा, मेरी मजबूरी है। आप कैच कर लो, एक जुमला दे रहा हूं कि पूरे कुरान का तर्जुमा करने वालों, अहले सुन्नत के सिवा नबी का तर्जुमा दूसरों ने क्यों नहीं किया? क्या थाने ने रोका था या भवन ने रोका था? क्यों रुक गए कलम, क्यों रुक गई जुबान, क्यों नहीं नबी का तर्जुमा किया? तो मेरा दिल बोला कि जो लोग नबी का तर्जुमा ना कर सके वो नबी की तर्जुमानी क्या करेंगे? आओ देखो नबी का तर्जुमा, मैं सिद्दीक अकबर से पूछूंगा, कहोगे मोहब्बत में बोले हैं। नबी का तर्जुमा, अगर मैंने फारूक आजम का मिसाल दी तो तुम कहोगे बड़ी मोहब्बत से बोले होंगे। अगर नबी का तर्जुमा आला हजरत फाजिले बरेलवी का पेश करूं, कहो बड़ी अकीदत में बोले होंगे। चलो मैं रसूल के दुश्मन से तर्जुमा कराता हूं, रसूल के बदख्वाह से, नबी के गुस्ताख से तर्जुमा कराता हूं। अबू जहल कोई मामूलियत? अबू जहल, अबू जहल, अबू जहल कोई मामूली लीडरशिप का नाम नहीं है काफिरों की? बहुत भयानक, बहुत बेढब, बहुत बड़ा गुंडा, बहुत बड़ा वो था, बहुत वो था। अब जिसकी जैसी नॉलेज हो वैसा वो समझे, बहुत वो था। अब जितना खराब खराब ख्याल तेरे दिमाग में है समझ ले कि अबू जहल वो था।
मैं तो मिंबर पर बैठा हूँ, मिंबर की आबरू रखूंगा। तुम्हें तो आजादी है कि समझो कि जब वो था तो कैसा था। बहरहाल शर्ट में अबू जहल था, लॉन्ग कट में तो पता नहीं क्या था, बहुत वो था। शर्ट में अबू जहल है, जहालत का बाप है, मगर इतना बड़ा माइंड था, ही वॉज द ग्रेट माइंड ऑफ हिज कम्युनिटी, कि जिन सर फिरे अरबों ने रसूल को अपना पेशवा नहीं माना, उन सरफिरों से उसने अपने को मनवा लिया। ये क्वालिटी थी, ये गट्स थे, ये इतने गट्स थे कि रसूल को ना मानने वाले उसे मानने लगे। मालूम हुआ हर दौर में ऐसा रहेगा, हर दौर में ऐसा ही, रसूल को छोड़ छोड़ कर लोग अबू जहल को मानेंगे। रसूल को छोड़ छोड़ के अबू जहल को, कल अबू जहल के पीछे भाग रहे थे, आज जाहिल के पीछे भाग रहे हैं। दौर है नबी को छोड़ के। तो आओ, अबू जहल का कॉन्सेप्ट क्या था, अबू जहल का चैलेंज क्या था, ए अब्दुल्ला के बेटे, उसका कहना क्या था। उसके सारे वर्ड्स मैं नहीं दोहराऊंगा, अदबन आपका जहन मुड़ जाए। ए अब्दुल्ला के बेटे, तुम कहते हो कि तुम नबी हो, तुम्हारा चैलेंज है कि तुम नबी हो, तो फिर तुम्हें इम्तिहान देना होगा। उसने भी एक इम्तिहान लिया था कि नबी है कि नहीं। ही टेस्टेड प्रॉफिट, ही एग्जामिन्ड प्रॉफिट, आर यू प्रॉफिट आर नॉट प्रॉफिट। तो वो आया, मुट्ठी में बंद है, और बंद मुट्ठी नबी के पास लाया और कहा, इफ यू आर प्रॉफिट टेल मी व्हाट इज इन माय हैंड, व्हाट इज इन माय हैंड। ही वांट टू एग्जामिन द नॉलेज ऑफ प्रॉफिट, वो जानना चाहता है कि इन्हें पता है कि नहीं। मुट्ठी बंद है, नबी ने तवज्जो कर दी, तू मुझसे पूछता इसमें क्या है, अगर यही बता दे मैं कौन हूं, ये जो तेरी मुट्ठी में वो बोले तो। अबू जहल सोचा बहुत बढ़िया, वेरी गुड, मामला सिंपल था, इन्होंने खुद ही क्रिटिकल बना दिया। मैंने तो पूछा था मेरी मुट्ठी में क्या, सिंपल बता देते कंकरी, ये बात खत्म हो जाती, मगर ये तो घुमा दिया रसूल ने, यही जो तेरी मुट्ठी में वो बता दे मैं कौन हूं। बोला वेरी गुड, नबी ने कर दी तवज्जो, नबी ने कर दिया तवज्जो, जैसे ही नबी की तवज्जो उस पर हुई, कंकरी ने अंदर ही कलमा पढ़ दिया, बंद है, बंद ही में पढ़ लिया। मालूम है कुछ, रसूल की जिस पे नजर हो जाए वो कैदो बंद में भी कलमा पढ़ते हैं, वो जेलों में भी कलमा पढ़ते हैं। ये नजर थी मुस्तफा की, कि यजीद की कैद में ज़ैनुल आबिदीन ने कलमा पढ़ा। ये नजर है मुस्तफा की, कि अकबर के जेल में मुजद्दिद अल-फैसानी ने कलमा पढ़ा। कैदो बंद में भी कलमा पढ़ते हैं, जिसमें मुस्तफा की नजर हो जाती है, मुट्ठी में बंद है और कलमा पढ़ा। जैसे उसने कलमा पढ़ा, तो बहुत चक्का चका चौन बहुत लदी कफर, कभी देखा इधर कभी देखा उधर, ठहरी नहीं उसकी नजर, टूट गई कुफर की कमर। अरे मेरी मुट्ठी में और मेरे ही खिलाफ पढ़ दिया कलमा पढ़ा। बहरहाल ये ह्यूमन साइकोलॉजी है कि आदमी जिधर से चिढ़ता है उधर ही फेंकता। नबी की तरफ कंकरी फेंकी और भाग गया, बात तो खत्म हो गई, लेकिन इस पर मैं आपकी तवज्जो चाहूंगा। उलमाए कराम जब जोशे खिताबत में तशरीफ लाते हैं तो कहते हैं, वो जिसने चांद के दो टुकड़े कर दिए वो रसूल, डूबे हुए सूरज को पलटा दिया वो रसूल, कंकरी से कलमा पढ़ा दिया वो रसूल, बोलते ही ये वही बात है, कंकरी से कलमा पढ़ा दिया, ये वही मौजदा है। आइए इस पर गौर करें। अबू जहल मुट्ठी बंद करके दूर से आ रहा है, कोई जरूरी है कि मुट्ठी में कुछ हो, मे बी एम्प्टी। जैसे मैंने जेब में कुछ डाला, निकाला, फाड़ा, इसमें छोटा सा टुकड़ा रखा, और सैयद जफर इकबाल से मैंने कहा, बता मेरी मुट्ठी में क्या है, तो सैयद साहब ने कहा, कागज का टुकड़ा। मैंने मुट्ठी खोल दी, कुछ भी नहीं। तो इल्म का इम्तिहान लेने के लिए कुछ रखना जरूरी नहीं, ना रख करके भी पूछा जा सकता है, टेल मी व्हाट इज इन माय हैंड। If I want, I am interested to know that are you prophet or not? तुम अंदर की बात जानते हो कि नहीं? जब मेरा मकसद ये है कि मैं ये जानूं कि तुम जानते हो कि नहीं, तो कुछ रखना तो जरूरी नहीं है। खाली हाथ भी मैं पूछ सकता हूँ, बता मेरी मुट्ठी में क्या है, और आपने कुछ सोच साच करके कैलकुलेट करके कुछ भी कहा कि आपके हाथ में लौंग है, इलायची है,
मैंने खोल दिया कुछ भी नहीं है, इसका मतलब यह कि तुमको मेरी हथेली का हाल नहीं मालूम, मैंने कह देते खाली है। तो ये अबू जहल जो दूर से आ रहा है, कोई जरूरी है कि हाथ में कुछ लिए हो? यह भी तो एक चांस है कि न रख के पूछ रहा हो तो हाथ खाली हो, मैं धोखे में धोखा देने के लिए पूछ रहा हो, बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है। मगर रसूल कह रहे हैं जो तेरी मुट्ठी में है वो बताए मैं कौन हूं। रसूल ने ग्रीन सिग्नल दे दिया, तेरी मुट्ठी खाली नहीं है, तेरी मुट्ठी खाली नहीं, जो मुट्ठी में है कहो तो वो बताए मैं कौन हूं। मैं कौन हूं? कंकरी ने कलमा पढ़ दिया, कंकरी ने कलमा पढ़ दिया, रसूल ने तवज्जो कर दिया, कंकरी ने कलमा पढ़ दिया। एक बात बताओ, ये गैब का मामला भी बड़ा एतबारी किस्म का है। अब उसको कैसे कन्विंस करूं, कैसे आपको समझाऊं, कैसे उसको और इजी बनाऊं। यू आर वेरी बिजी, आई वांट टू मेक माय पॉइंट इजी। तो उसमें क्या है, एक बॉक्स में एक चिड़िया मैंने बंद कर दिया, चिड़िया आपको नहीं बताया, बॉक्स में चिड़िया बंद कर दिया, अब बॉक्स बंद कर दिया है ना। अब ये बताइए आप कि आपको मालूम है अंदर क्या है बॉक्स में? नहीं मालूम है ना। तो बॉक्स के अंदर जो कुछ है वो आपके लिए गायब, पोशीदा, कवर्ड है ना। तो वो अंदर जो चिड़िया है उसको क्या मालूम बाहर क्या है? चिड़िया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो बॉक्स के अंदर का हाल तो उसे मालूम, लेकिन बॉक्स के बाहर कौन है ये चिड़िया क्या जाने। बर्ड इन द बॉक्स, वी डोंट नो व्हाट इज इन द बॉक्स, तो बर्ड डजंट नो व्हाट इज आउटसाइड। अब भाई अंदर से उसे बाहर भी तो नहीं मालूम। तो कंकरी मुट्ठी में, रसूल के लिए कंकरी गायब, तो कंकरी भी तो बंद है, उसके लिए बाहर का रसूल गायब। फिर इस कंकरी को कैसे पता चला बाहर नबी है? इस कंकरी को कैसे मालूम हुआ बाहर रसूल है? तो मेरा नबी यही दिखाना चाहता है कि मेरे इल्म गैब का इम्तिहान ना ले, मैं जिस पे नजर डाल दूं वो गैब ना हो जाए। कंकरी बोल पड़ी, बेजान थी बोल पड़ी, बेरू है मगर बोल पड़ी, सर्कुलेशन ऑफ ब्लड उसमें बिल्कुल नहीं मगर बोल पड़ी, उसके पास जुबान भी नहीं मगर बोल पड़ी, उसके पास माइंड नहीं फिर भी बोल पड़ी, किसी मौलवी से एक लफ्ज सीखा नहीं मगर बोल पड़ी, किसी मस्जिद और मदरसे में जाकर के एक अलिफ बे ते से भी नहीं पढ़ा और बोल पड़ी। रसूल नजर डालते हैं तो मदरसे की भी जरूरत नहीं, रसूल नजर डाल दे तो मौलवी और मुअल्लिम की भी जरूरत नहीं, बोल पड़ी। अनबोलता बोलता हो गई। मेरे नबी, एक जुमला दे रहा हूं, मेरे नबी अनबोलते पर आपने नजर डाल दिया तो बोलता हो गई, किसी बोलते पर नजर डाल दीजिए तो न जाने कितने बोलतों की बोलती बंद हो जाए। एक और पॉइंट इसी पर लो, इसी वाकई पर एक नुक्ता और है, एक नुक्ता और अर्ज करता हूं। कंकरी में जंग थी नहीं थी? हजरत ईसा मसीह पर हाशमी के मां बाप कुर्बान, ईसा रूहुल्ला, ईसा अलैहिस्सलाम पर मैं कुर्बान, सुन्नियों का बच्चा बच्चा कुर्बान। मुर्दे को जिंदा कर देते थे, मुर्दे को जिंदा कर देते थे। ये मुर्दा किसको बोलते उर्फे आप में? जिस्म से रूह निकल गई मुर्दा बोल दिए, और जिंदा कर देने का क्या मतलब? उसी निकली हुई पुरानी रूह को वापस कर देते थे। जब कोई मर गया रूह निकल गई तो हजरत ईसा आए, ठोकर मारी, कुम बेइज़्निल्लाह, तो वही निकली हुई रूह आ जाती थी, आ जाती थी। तो ये मुकामे ईसा है, ये प्लेस ऑफ ईसा है, जहां पुरानी निकली हुई रूह को ही वो पलटाते थे, नई रूह नहीं बनाते थे, नई जान नहीं डालते थे, नई जिंदगी नहीं देते थे,
वही निकली हुई रूह को पलटाते थे। वो मुकामे ईसा है जहाँ पुरानी रूह पलटाई गई, और ये मुकामे मुस्तफा है जहाँ कंकरी में नई रूह जाहिर की गई। नई रूह जाहिर की गई, नई रूह जाहिर की गई, पहले से कभी नहीं थी। और एक बात और इसी पर एक नुकता और सुन लो कि जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने किसी मुर्दे को जिंदा किया तो उठ के कौन सी बोली बोलता था? ईसा की बोली नहीं बोलता था, अपनी मदर टंग बोलता था। मेरा चैलेंज है कि अगर कोई यूपी वाला हो जहां का मैं हूं, और उसको कोई अल्लाह वाला अल्लाह वाला अल्लाह के हुक्म से जिंदा कर दे तो उठ के कहेगा आपका इस्म शरीफ, जिंदा करने वाले का नाम पूछेगा। और इत्तेफाक से अगर वो गुजराती हुआ और अल्लाह के हुक्म से अल्लाह वाले ने उसको जिंदा किया तो कहेगा तमारू नाम सूचे। और अगर कहीं वो बंगाली हुआ तो उठ करके कहेगा तुम्हार नाम की। और अगर कहीं वो यार इंग्लैंड का हुआ व्हाट्स योर नेम। हमें जो वो बोलता था मर गया, जब जिंदा होगा तो वही तो बोलेगा जो बोलता था। तो जिंदा होने वाला अपनी बोली बोलता है, जिंदा करने वाले की बोली नहीं बोलता। मगर ये मेरे नबी का एजाज है कि कंकरी हजर की बोली नहीं, खैरुल बशर की बोली बोल रही है, नबी की बोली बोल रही है। और अब मैं अपने यंगस्टर की तवज्जो चाहूंगा, प्लीज कंसंट्रेट योर माइंड। जो 30, 25, 20 के हो, 40 साल के हो, जरा मेरी तवज्जो प्लीज कंसंट्रेट करो कि कंकरी ने कलमा पढ़ा था। कंकरी ने कलमा पढ़ा था तो कहां पढ़ा था, किसकी मुट्ठी में थी? अबू जहल की मुट्ठी में, सिद्दीक अकबर की मुट्ठी में? नो, इन द हैंड्स ऑफ फारूक आजम? नो, इन द हैंड्स ऑफ उस्मान गनी? नो, इन द हैंड्स ऑफ मौला अली? नहीं, वो रसूल के वफादार की मुट्ठी में नहीं थी, वो रसूल के गद्दार की मुट्ठी में, रसूल के गुस्ताख की मुट्ठी में, रसूल के दुश्मन की मुट्ठी में, रसूल की तौहीन करने वाले और रसूल के एनिमी की, इन द हैंड ऑफ एनिमी ऑफ प्रॉफिट, वो कंकरी है दुश्मन की मुट्ठी में, दुश्मन के चंगुल में, दुश्मन की गिरफ्त में, दुश्मन की पकड़ में, दुश्मन के कंट्रोल में, दुश्मन के पोजेशन में, दुश्मन के इख्तियार में, दुश्मन के इख्तदार में, दुश्मन की काबू में, दुश्मन के माहौल में। लेकिन जब रसूल के इल्म गैब को अबू जहल ने ललकारा तो कंकरी ने नहीं देखा हम किसकी मुट्ठी में है, कंकरी ने नहीं देखा हम किसके चंगुल में है, कंकरी ने नहीं देखा किस सूबे में है, कंकरी ने नहीं देखा किस मुल्क में है, कंकरी ने नहीं देखा किस इलाके में है, कंकरी ने नहीं देखा किस माहौल में है, कंकरी ने नहीं देखा कि पॉलिटिक्स का तकाजा क्या है, कंकरी ने नहीं देखा कि कुर्सी की डिमांड क्या है, कंकरी ने नहीं देखा जान बचाने का रास्ता क्या है, कंकरी ने नहीं देखा कि अपने सेफ रखने का तरीका क्या है, कंकरी ने नहीं देखा किसकी मुट्ठी में है, कंकरी ने नहीं देखा किसके चंगुल में है, कंकरी ने नहीं देखा किसकी गिरफ्त में है, कंकरी ने नहीं देखा मैं किसकी कैद में हूं, कंकरी ने नहीं देखा मैं किसकी पकड़ में हूं, कंकरी ने नहीं देखा किसकी गिरफ्त में हूं। तो आज खुदा के इस घर में अल्लाह को हाजिर और नाजिर जानकर गौसे आजम का दामन पकड़ के हम भी कसम खाते हैं कि अगर बर्तानी की धरती पर मेरे नबी की तौहीन की गई तो हम भी नहीं देखेंगे किसकी मुट्ठी में है। अगर यूरोप की सरजमीन पर मेरे नबी के प्रेस्टीज को चैलेंज किया गया, रसूल की इज्जत आबरू पर हमला किया गया तो हम भी नहीं देखेंगे कि हम किसकी मुट्ठी में हैं, हम भी नहीं देखेंगे किसके मुल्क में हैं, हम भी नहीं देखेंगे किसके कंट्रोल में हैं। हुसैन की रगों से बहे हुए खून से बना हुआ मुसलमान न यजीद होता है न पलीद होता है, वो मुरीदों में रशीद इब्ने रशीद होता है। तुमने समझा क्या है? तुमने गैरत फातिमा को ललकारा है, तुमने अजमत गौसे आजम को चुनौती दी है, तुमने दाता की आबरू को ललकारा है, तुमने गरीब नवाज की गरीब नवाजी से इंकार किया है। याद रख, अगर अबू जहल जैसे गुस्ताख मौजूद हैं तो कंकरी जैसे वफादार सुन्नी भी मौजूद हैं। हर मोड़ पर हम पैगंबर के गीत। क्या मिलेगा, क्या मिलेगा, हम क्या पाएंगे, क्या हमको मिलेगा अगर हम इतना बड़ा रिस्क ऑफ लाइफ लें तो व्हाट विल आई गेट, क्या मिलेगा हमको? अरे वही जो कंकरी को मिला तुझे मिलेगा।
पंजाब से आए हुए सुन्नियों सुनो, कश्मीर से आए हुए गुयुर मुसलमानों ध्यान करो, हिंदुस्तान की सरजमीन से आए हो तो ख्वाजा की अमानत हो, पाकिस्तान से आए हो तो दाता की इनायत हो। मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, मेरा तो साफ फैसला यह है कि जिसके दिल में दाता नहीं, जिसके दिल में दाता नहीं उस मौलवी को कुछ आता नहीं। मेरा तो यकीन, तुम्हें डर क्या है? अरे जिसके दिल में गौसे आजम की मोहब्बत हो, जिसके दिल में गौसे आजम से ताल्लुक हो, वो चोर भी हो तो डरे ना, वो चोर भी हो तो डरे ना। चोर को चोर बनाना बरतानिया को आता है, मगर चोर को वली बनाना गौसे आजम को आता है। हमारा मिलेगा क्या? What will I get? When I will copy the concrete, I will follow that. वो pieces, pieces of stones, उनको अगर हम फॉलो करेंगे तो हमें मिलेगा क्या? मैंने कहा जो कंकरी को मिला तुम्हें भी मिलेगा। कंकरी जब तक चुप थी, जब तक साइलेंट थी, हक बोली नहीं, सच बोला नहीं, दिल की बात कहा नहीं, रसूल की वफादारी का गीत गाया नहीं, जब तक चुप थी, खामोश थी, साइलेंट थी, तब तक अबू जहल की मुट्ठी में बंद थी, कैद में थी, और जब हक बात बोली तो रिहा हो गई, आजाद हो गई, फ्रीडम मिल गई। अब अगर आजादी चाहते हो तो जमीन का मुंह ना देखो, तुम कहीं भी आजादी चाहते हो, मुसलमानों आजादी के लिए लड़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, आजादी के लिए बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, मगर आजादी के लिए जमीन का मुंह ना देखना, रहमतुल्लिल आलमीन का मुंह देखो, रहमतुल्लिल आलमीन का चेहरा देखो। वो जब तक चुप थी, कैद में थी, बोल पड़ी तो रिहा हो गई, आजाद हो गई। मुसलमानों, तुम भी अगर रसूल की इज्जत व अजमत को बयान करते वक्त चुप रहोगे तो कैद कर लिए जाओगे, गुलाम बना दिए जाओगे, कैदी बना लिए जाओगे, और हक बोली बोलोगे तो आजाद, रिहा, फ्रीडम, आजादी मिल जाएगी। और एक बात और धीरे से कह दूं, जब तक चुप थी अबू जहल के पास थी, जब तक चुप थी अबू जहल के पास थी, और जब रसूल की बोली बोली तो रसूल के कदमों में पहुंच गई, रसूल के चरणों में पहुंच गई, काली कमली के साए में पहुंच गई। क्या मतलब? कहीं भी रहो, कहीं भी रहो, रसूल के गीत गाओगे ना तो रसूल काफिर के हाथ से भी बुलवा लेते हैं, काफिर के हाथ से जब अबू जहल के हाथ से अपने कदमों में बुलवा लिया तो आज के गोरों के हाथ से क्यों नहीं बुलवा लेंगे, और भारत के गैर मुस्लिमों के हाथ से क्यों नहीं बुलवा लेंगे? वो जब बुलाने पर आएंगे तो बुला लेंगे। वफादारी शर्त है, वफादारी शर्त है। अबू जहल नबी नहीं माना, लेकिन इतना तो जरूर माना कि जो नबी होता है वो गैबगाह होता है, जो नबी होता है वो ढकी बात जानता है, जो नबी होता है वो छुपी बात जानता है, जो नबी होता है वो पोशीदा बात को जानता है। इतना तो मानता था, लेकिन हम तुमको नबी नहीं मानेंगे, हम तुमको नबी नहीं मानेंगे, ये कहता था। ये पता नहीं किस किस्म के हैं, नबी मानते हैं, नबी का माना नहीं मानते। तो जिसने नबी का माना नहीं माना, जिसने लफ्ज़े नबी का माना नहीं माना, या नबी को नहीं माना, नबी के माने को नहीं माना, हमने भी उसको मुसलमान नहीं माना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम या अय्युहन नबी। हे नबी, आप शाहिद हैं, मुबशिर हैं, नजीर हैं, व सिराजम मुनीरा, और रोशन चराग हैं, चमकते सूरज हैं। रोशन चराग, चमकता सूरज, मैंने इसलिए कहा कि सिराज के दो माने, देयर आर टू मीनिंग्स ऑफ सिराज, सिराज अरबिक वर्ड एंड इट्स हैज टू मीनिंग इन डिक्शनरी, वन लैंप, सेकेंड सन। तो सिराज के दो माने पहले ही से हैं। शम्स के माने ओनली सूरज, मिसबाह के माने चिराग, क्यों मिसबाही साहब, मिसबाही तारी इस्माइल मिसबाही साहब से मिला भी आ गए, राशि ताखीर हो गई, वरना हम इनके कलम बलागत निजाम से भी अपनी समात जौके समात को तस्कीन का सामान वहां पहुंचाते, लेकिन खैर जाने दो, लेट आए विद गेट आए। बहरहाल इनको देख रहे थे, मेरा हौसला वहां है,
बड़ा कर्म किया कारी साहब आपने, मिसबाह के माने चिरा, तो मिसबाह माने सिर्फ चिरा सूरज नहीं, और शम्स के माने सिर्फ सूरज है चिराग नहीं। इसीलिए अगर किसी का नाम सिराजुद्दीन हो तो उसके दो ट्रांसलेशन होंगे, आफ्ताबुद्दीन भी और चिरागुद्दीन भी। अगर कोई मौलवी हमसे कहेगा कि हजरत अद्दीन अरबी लफ्ज है, उसमें चिराग मुजाफ कैसे हो गया फारसी का, तो मैं कहूंगा गंजू लर्श में जैसे हो गया। बहरहाल तो सिराज के माने चिराग भी और सिराज के माने सूरज भी। ये अल्लाह तूने मेरे रसूल को मिसबाह क्यों नहीं कहा कि चिराग है, शम्स क्यों नहीं कहा कि सूरज है, शमशम मुनीरा मिसबाहम मुनीरा ये सिराजम मुनीरा क्यों का? सुन, मेरा रसूल सिर्फ चिराग नहीं है, मेरा रसूल सिर्फ सूरज नहीं है, क्योंकि अगर मेरा रसूल, अगर मैंने शमशम मुनीरा कहा तो शमशम मुनीरा का मतलब यह हुआ कि ये रोशन सूरज, तो सूरज दिन ही में तो होता है, रात का रसूल कौन होगा? और मैंने अगर चिराग कहा तो चिराग रात ही में होता है, दिन का रसूल कौन होगा? इसीलिए मैंने सिराज कहा, यही दिन का सूरज है और यही रात का चिराग है। ये दिन के भी रसूल हैं, रात के भी रसूल हैं, वो सिराज मुनीरा ए रसूल, हमने आपको रोशन चिराग बनाते हुए, जब चिराग जलता है, अब खुदा ने मिसाल दी है ना, ए रसूल, ए मेरे बंदो, मेरे नबी को पहचानो, मेरे नबी को मानो, मानना फर्ज है और मानने के लिए जानना फर्ज है, और जानना तब मोतबर है जब पहचान लो, क्योंकि जानने से जान नहीं बचती, पहचानने से बचती है। जानता तो इबलीस भी था, पहचान नहीं सका, जानता तो यजीद भी था, पहचान नहीं सका, जानता तो मामून भी था, पहचान ना सका, जानता तो अकबर भी था, पहचान ना सका, जानते तो ये भी है, पहचान ना सके। तो जानना और है, पहचानना और। तो तुम पहचानो, इसीलिए खुदा ने मिसाल दी, अल्लाह गेव एग्जाम्पल ऑफ हिज बिलव्ड प्रॉफेट इन टू होली कुरान, सिराज मुनीर, सी सिराज एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड द क्वालिटीज ऑफ प्रॉफेट। चिराग देखो, खूबियों से नबी की खूबियां समझो, सूरज देखो, सूरज की खूबियों से नबी की खूबियां समझो। इसलिए मैं एग्जाम्पल कुरान ने दिया है, कुरान के एग्जाम्पल पर मैं एग्जाम्पल पे एग्जाम्पल दूंगा। अल्लाह ने एक मिसाल दिया, उसकी तौफीक से हम कई मिसाल दे रहे हैं आपको समझाने के लिए कि जब चिराग जलता है तो तीन जलते हैं, जब जब चिराग जलता है तब तब तीन जलते हैं। एक तो भाई चिराग जलता है, जाओ रावलपिंडी में जला के देखो, जाओ तुम उसको मीरपुर में जला के देखो, जाओ तुम झेलम में जला करके देखो, जब चिराग जलाओगे तो चिराग जला, फिर थोड़ी देर बाद देखो उस पे परवाने जलते हैं, परवाने गिरते हैं उस पे, तो दूसरा परवाना जलता है, और दूसरी एक जमात है जो इस मोहब्बत को देख के जलती है। तीन जलते हैं, तीन जलते हैं, शमा जलती है, परवाने जलते हैं, इस मोहब्बत को देखकर कुछ पागल जलते हैं, तीन जलते हैं। ए रसूल, मैंने तुम्हें सिराज बनाया, रोशन चिराग बनाया, जब तुम रोशन रहोगे तुम पे परवाने दीवाने आएंगे, और इस मोहब्बत को देखकर एक जमात खड़ी खड़ी जलती रहेगी। वो सिराज मुनीरा, हे रसूल, हमने आपको रोशन चिराग बना दिया। अच्छा भैया, बुझे हुए भी तो चिराग होते, इसीलिए सिराज मुनीरा का रोशन चिराग, बुझा हुआ नहीं, ए बुझे हुए चिराग हो, ए बुझे हुए चिराग हो, जलना चाहते हो तो इस रोशन चिराग के पास आओ। देखो तो हम क्या करते हैं, एक मोमबत्ती लिया, मोमबत्ती लेते ना बाजार से ले आए, और बुझी हुई है अपने पास, एक मोमबत्ती जल रही है, तो जली हुई है, ये जो बुझी हुई है इसको हम लाएंगे,
क्या करोगे जब तुमको बुझी हुई मोमबत्ती मिलेगी? क्या करोगे? इस जली हुई मोमबत्ती के करीब ले जाओगे, ले जाके झुकाओगे, जब झुकेंगे तब जलाएंगे, जब झुकेंगे तब जलाएंगे। ए रसूल, तुम रोशन चिराग हो, जो आपके कदमों में झुकेगा उसी को रोशनी मिलेगी। ए रसूल, हमने आपको रोशन चिराग बनाया है। हजरत शाह साहब जुमला, अगर आप इजाजत दें तो मैं एक और हिम्मत करूं। सिर्फ झुकने से ही रोशनी नहीं मिलेगी, वो तो लोग मजबूर होकर भी झुक जावे। झुकने से ही नहीं मिलेगी। मैं अपने इलाके का एक मुहावरा बोलना चाहता हूँ, उर्दू का, खालिस उर्दू का मुहावरा, मगर बहुत ही आम फहम है, बहुत ही जनरल है, लेकिन प्लीज कंसंट्रेट योर माइंड। ये जला हुआ चिराग, ये रोशन मोमबत्ती, इस कैंडल जो जल रही है, इसमें बुझी हुए को लाओ। पहली बात है लाओ, दूसरी बात है करीब ले जाओ, तीसरी शर्त है झुकाओ। और झुकने के बाद भी ये जलेगी नहीं, ये तब जलेगी जब लाओ लग जाए, लाओ लग जाए, लाओ लग जाए। सर झुका, दिल में लाओ लग गई, सर झुका और दिल में लाओ लग गई। सिर्फ झुकने से नहीं मिलता, लाओ लगना जरूरी है। मुस्तफा से उम्मती की लाओ लग गई, कादरी की गौसे आजम से लाओ लग गई, चिश्ती की गरीब नवाज से लाओ लग गई, नक्शबंदी की सरकार नक्शबंद से लाओ लग गई, इसी तरह सोहरवर्दी की अपने सरकार सोहरवर्द से लाओ लग गई, उम्मती की अपने नबी से लाओ लाओ लग जा, तब जलेगा, तब वो जलेगा। और लो ना लगे तो 50 मरतबा जाके आ जाओ, चाहे वहीं खड़े रहो 8 घंटा, 12 घंटे चाहे दरबार में खड़े रहो डंडा लेके, लव नहीं लगी, लव नहीं लगी तो कुछ बना ही नहीं। हबशी का हबशी रह गया, अरबी का अरबी ही रह गया, मुसलमान ना बन सका। लव लग जाए, और याद रखो, ये बुझा हुआ चिराग मैनचेस्टर से लेकर बर्मिंघम तक बिछा दो, पूरे मोटरवे पर बुझे हुए चिराग रख दो, और एक जला हुआ चिराग लेकर सबको छुआते चले जाओ, टच करते चले जाओ, इनको लगाया, उसको लगाया, उसको लगाया, उसको लगाया, उसको लगाया, बर्मिंघम तक, चाहे एक हफ्ता लग जाए, 1 वीक इसी में चला जाए, लेकिन बर्मिंघम तक जब हम पहुंचेंगे तो इस अपने चिराग को देखेंगे, इसमें लाइट में कोई कमी नहीं आई, पूरे मोटरवे पर 1 लाख चिराग जला दिया, खुद कम नहीं हुआ। ए रसूल, मैंने तुम्हें रोशन चिराग बनाया है, लाखों सहाबा का चिराग तुम जला दोगे, तुम्हारी अपनी रोशनी में कोई कमी नहीं, तुम्हारी अपनी रोशनी में कोई कमी नहीं है। वो सराजमनीरा, ए रसूल, हमने आपको रोशन चिराग बना दिया, ऐसी रोशनी है कि दिन में इसी का नाम सूरज है, रात में इसी का नाम चिराग है, ऐसा नूर है कि माहौल ने इसे कई नाम दिए हैं, रात के माहौल ने चिराग कह दिया और दिन के माहौल ने इसे सूरज कहा। आओ सूरज पर गौर करें, जब सूरज नहीं निकलता तो यहां की बात मत करो जहां वेदर पर भरोसा करना बेवकूफी हो, बल्कि किसी पर भरोसा करना नादानी हो। चलो अपने बड़े शरीर में, चलो दाता की नगरी में, चलो ख्वाजा के शहर में, चलो कलियर की गलियों में, चलो महबूब इलाही की छाओं में, चलो मखदूम सेमलानी के साए में। वहां जब सूरज नहीं निकलता तो आसमान पर सितारे चमकते, अनकाउंटेबल स्टार्स इन द स्काई होल नाइट, बेशुमार सितारे चमकते, और जैसे ही सूरज निकला जमीन के जर्रे चमकने लगे, जमीन के पत्थर चमकने लगे, जमीन की राहें चमकने लगी, जमीन की दरगाहें चमकने लगी। तो जब सूरज नहीं निकलता तो ऊपर वाले चमकते,
और जब निकल पड़ता है तो नीचे वाले चमकते हैं। ए रसूल, जब तक तुम नहीं आओगे आसमान में नबूवत के अंबिया चमकेंगे, और जब तुम आ जाओगे तो रूए जमीन पर औलिया चमकेंगे, अगवास चमकेंगे, अख्ताब चमकेंगे, अवताब चमकेंगे, अबदार चमकेंगे, रुकबा चमकेंगे, नुकबा चमकेंगे, रजबा चमकेंगे, मुतकल्लिबीन चमकेंगे, मुज्तहिदीन चमकेंगे, मुजद्दिदीन चमकेंगे, मुहद्दिसीन चमकेंगे, फुकहाएदीन चमकेंगे, औलिया कामिलीन चमकेंगे, गौसे आजम चमकेंगे भी, चमकाएंगे भी। और चमकने वाला ऐसे ही चमक चमक कर चमक की भीख मांगता रहेगा और बरेली से आवाज देगा, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने। मैं अब एक खास नुक्ते की तरफ, स्टूडेंट्स जो हैं उनकी तवज्जो, आई वांट टू कंसंट्रेट देयर अटेंशन, प्लीज पे योर अटेंशन फॉर फ्यू सेकेंड। किसी जमाने में थोड़ा बहुत पढ़ा रहा था, देखिए उसी से सहारा ले रहा हूँ। फिजिक्स है, साइंस में एक सब्जेक्ट है फिजिक्स, दूसरा केमेस्ट्री है। मैं फिजिक्स के में चार पांच चैप्टर शुरू में होते हैं, हीट है, साउंड है, मैग्नेट है, लाइट है। और उसी फिजिक्स में लाइट चैप्टर में आता है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। उसमें जब सूरज से कोई किरण चलती है तो अगर हमारे बॉडी पर आके टकराती है फिर बॉडी से रिफ्लेक्ट हो जाती है, दिस इज कॉल्ड रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। अगर पड़े ऑन द सरफेस और वहीं से रिजेक्ट हो जाए, रिवर्स हो जाए, वहीं से रिफ्लेक्ट हो जावे तो उसको रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन कहते हैं। मैंने एक स्टूडेंट से पूछा, प्लीज टेल मी ये डायमंड कैसे बन गया, ये डायमंड कैसे बनता है। तो स्टूडेंट हसन का हाजी में ऐसा है कि रिफ्लेक्शन से। आप रिफ्लेक्शन को यूं समझिए कि हमारे यहाँ मकानों के बीच में आंगन होता है, जिनके पास सांचा चूल्हा की याद बाकी होगी वो ये जानते होंगे कि खुला मैदान होता है और उस खुले मैदान में लोग चारपाई बिछा करके बैठते हैं। भाई एक लड़का और कुछ वही दालान है, और दालान के पीछे कमरा होता है, आंगन आंगन से मिला हुआ, दालान और दालान से मिले हुए कमरे होते हैं हमारे यहाँ यूपी में, हरियाणा में, पंजाब में यही माहौल है। तो वो आंगन आंगन में, दालान और दालान के बगल में कमरे होते हैं। एक शरीर लड़का आईना लेकर के मिरर जिसमें चेहरा देखते हैं, उसने सूरज की तरफ ऐसे करके, और उसकी मम्मी जो थी वो कमरे में बैठी हुई थी, उसने मम्मी की तरफ घुमाया, जो घुमाया तो फट से उसके मुंह पे जाकर के वो चौंधिया गई और दौड़ाया उसने, लड़का भागा। तो ये आईने ने क्या किया, आईने ने ये किया कि वो जो सूरज की किरणें थी उसको लेकर रिफ्लेक्ट कर दिया उसकी माँ के मुंह पर, उसके हिसाब से उसने घुमाया तो माँ के मुंह पे पड़ गई, माँ ने दौड़ाया वो भाग गया, दिस इज रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। तो वो ये है कि जब कोई किरण चली, एक किरण, ओनली वन रे केम फ्रॉम सन एंड टच द थिंग एंड रिजेक्ट फ्रॉम देयर, that is reflection of light. If that ray entered into stone, वो stone ऐसा था कि उसने ऊपर से reflect नहीं किया, अंदर जाने दिया, तो सूरज की किरण अगर सूरज से चल के किसी पत्थर में घुस जाए और अंदर ही reflect हो, critical reflection, total reflection, अंदर घुस ही reflect होकर के फिर निकले तो उसे डायमंड कहते हैं। ऊपर से ही वापस हो जाए तो पत्थर है, किरण अंदर चली जाए और रिफ्लेक्ट करे तो हीरा है, डायमंड है। ए रसूल, मैंने तुम्हें सूरज बनाया है जो तुम्हारी किरणों को अपने दिल पे लगा के वापस कर दे, वो पत्थर है, और जो दिल में ले ले वो डायमंड है, वो हीरा है। ए रसूल, हमने आपको रोशन आफ्ताब बना के भेजा है, चमकता सूरज बना करके भेजा है। याद रखिएगा, सूरज जब हमारे, अब एक एतराज आता है और वो ऑब्जेक्शन सुन लीजिए, उसका जवाब सुन लीजिए ताकि बात तशना ना रहे, फिर मौका मिलेगा तो इंशाअल्लाह ताला मैं 26 को फिर मैनचेस्टर में, जहां ऐलान किया है मौलाना गुलाम यजदानी आजमी ने जो ऐलान फरमाया उसके मुताबिक मैं 26 को आपके शहर में मगरिब बाद फिर आ रहा हूं, उसमें आप याद दिलाइएगा तो मैं आगे बढ़ाऊंगा। एक एतराज वाकई होता है,
कि जब रसूल की तशबीह दी गई है, जब एग्जाम्पल में रसूल को सूरज कहा गया है, तो हाशमी मियां सुन लीजिए, सूरज सन सन इज वेरी फार फ्रॉम अर्थ, सूरज जमीन से बहुत दूर है, और जब दूर है तो दूर है, तब दूर है तो बहुत दूर है। यहां से लंकास्टर करीब है, सूरज दूर है। यहां से ब्रेडफोर्ड करीब है, मगर सूरज उससे ज्यादा दूर है। तो जब यहां से मैनचेस्टर से हम ब्रेडफोर्ड वाले को नहीं बुलाते, तो उस नबी को कैसे बुलाऊं मैं जो जमीन से इतना दूर है जैसे सूरज दूर है। एतराज करने वाले लिए, एतराज किया, ऑब्जेक्शन करने वाले लिए ऑब्जेक्शन कर दिया कि सूरज से जब एग्जाम्पल खुदा ने दिया है तो सूरज की क्वालिटी ये है कि जमीन से दूर है, तो रसूल की क्वालिटी ये हुई कि वो जमीन से दूर हुए, और जो दूर हुए उन्हें या कहकर नहीं पुकारा जाता। तो या रसूल अल्लाह कहना बंद करो, या नबी अल्लाह कहना बंद करो, या हबीब अल्लाह कहना बंद करो, क्योंकि दूर वाले को पुकारा नहीं जाता, और कुरान ने उन्हें सूरज कहा है, सूरज जमीन से बहुत दूर है। हमारे बच्चे तो जानते होंगे कि कितने माइल दूर है, अंदाजे से नहीं एग्जैक्ट मालूम है, लाखों मील दूर है। लाखों मील दूर सूरज को तुम पुकारते हो, शर्म नहीं आती? एतराज करने वाले ने एतराज किया, तो सूरज दूर है, झगड़ा ना करना, अपनी ताकत को बचा के रखो, मौके पे बहुत काम आएगी। छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों पर क्यों जाय करो, बड़ा काफिर मारने में काम आएगी। बचा के रखो, संभाल के रखो। इसीलिए मुझसे कोई कहता रसूल दूर है, रसूल दूर, मैं कहता हूं बेशक रसूल करीब है, करीब। मैंने कहा बेशक, आपको हो गया शक, ये दोनों कैसे बेशक? मैंने कहा तू दूर क्यों कहता है? कहा रसूल सूरज है। कहा बेशक सूरज दूर है। मैंने कहा सूरज दूर है, ये भी कोई कह रहा है? हां जमीन से सूरज दूर है। दिल बोला ना सूरज दूर ना, नो फॉल्स, इट इज टोटली रॉन्ग, सन इज नॉट फार फ्रॉम अर्थ, किसी से दूर हो सकता है, सभी से नहीं, सूरज किसी से दूर हो, किसी से मे बी, सभी से इंपॉसिबल। अब इसको मैं कैसे समझाऊं अपने बच्चों को, सूरज दूर है बच्चों, माय यंगस्टर सूरज, सन इज वेरी फार फ्रॉम हियर एंड वेरी नियरेस्ट फ्रॉम हियर, वेरी फार फ्रॉम हियर एंड वेरी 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 नियर फ्रॉम हियर। अब दोनों कैसे समझाऊं? तो तुम कल प्रैक्टिकल करना, प्रैक्टिकल विल प्रूव यू एंड प्रैक्टिकल विल सेटिस्फाई यू, प्रैक्टिकल विल कन्विंस यू। प्रैक्टिकल यह है कि कल तुम आसमान के नीचे ठीक 1 बजे दिन में किसी पार्क में जाना, एक हाथ में पत्थर ले लेना बड़ा सा स्टोन, और एक में मिरर, एक में आईना, एक में पत्थर, और दोनों को पार्क में रख देना, पत्थर में देखना, पत्थर में झांको, नथिंग इन द स्टोन, लेकिन आईने में देखो पूरा सूरज आईने में, पूरा सूरज आईने में। मैंने पत्थर से पूछा, पत्थर बोल सूरज कहां है? पत्थर बोला बहुत दूर है, बहुत दूर है, बहुत दूर है। मैं कहा आईना तेरी क्या राय है? कहा मेरे अंदर है, मेरे सीने में है, मेरे वजूद में है, मुझसे बहुत करीब है। तो पत्थर से वो दूर है, मगर आईने से दूर नहीं। ए रसूल, मैंने तुम्हें सूरज बनाया है, जिसका दिल पत्थर है उससे तुम बहुत दूर हो, जिसका दिल आईना है उसमें मुस्तफा मौजूद है। और यही बात कुरान ने अपने बहुत फसी और बलीग अंदाज से कुरान ने कहा, अन्नबी औला बिल मोमिनीना मिन अन्फुसिहिम, नबी मोमिनों की जान से ज्यादा करीब है। जैसे सूरज आईने में, सूरज आईने में आईने से ज्यादा करीब है, आईने में आईने से ज्यादा करीब है, वैसे ही मुस्तफा मोमिन के दिल में उनकी जानों से ज्यादा करीब है, हमारी जिंदगी से ज्यादा करीब है, हमारी जिंदगी से ज्यादा करीब है। मेरे दोस्त,
हाशमी थक गया, ये पता ना लगा सका हाशमी तेरी जान कहां है, हाशमी तेरी रूह कहां है। हाथ में रूह है तो जो हाथ के मजबूर है वो कैसे जिंदा है, अगर रूह पैर में है तो जिनका पैर कट गया वो क्यों जिंदा है, अगर रूह दिमाग में है तो जो पागल है वो क्यों जिंदा है। मैं जान ना सका मेरी रूह कहां है, मैं जान ना सका मेरी जान कहां है। अरे जब मैं अपनी जान लेकर घूम रहा हूं और न जान सका कि जान कितना करीब है, तो मैं उस नबी को कैसे जानूं जो जान से ज्यादा करीब है, जो जान से ज्यादा करीब है। ऐसे नबी को हम जिंदगी के हर मोड़ पर पुकारेंगे, हमारी जान, हम मैनचेस्टर में है जान से ज्यादा करीब है, हम अगर बोल्टन में है तो भी वो जान से ज्यादा करीब है, हम प्रिस्टन में है तो दूर होना हमारी शान है, जान से ज्यादा करीब होना नबी की शान है। हाँ नबी औला फिल मोमिनीन, मगर ये बात कि वो करीब किससे हैं, मोमिनों से करीब हैं। औला बिल मोमिनीन, ईमान वालों से करीब हैं। तो जो ईमान वाला है वही तो करीब समझेगा। तो ये कहते हैं दूर हैं दूर हैं दूर हैं, तो इन्हें कहने दो, ये दूर कहने से हमने इन्हें पहचान लिया कि अभी ये बिल मोमिनीन में नहीं है, औला बिल मोमिनीन में नहीं है, ये ईमान वाले में नहीं है। ईमान वाले होते तो हलावत ईमान ही इन्हें समझा देती कि मोहित महबूब कहाँ दूर होते हैं, कहाँ रोशन से रोशनी दूर होती है, कहाँ महक, कहाँ खुशबूदार से खुशबू दूर होती है, कहां चांद से चांदनी दूर होती है और कहां नबी से उम्मती दूर होता है। मेरे दोस्तों, नबी, नबी की अदाओं का तहफ्फुज, नबी की शरीयत का तहफ्फुज, नबी की अजमत का तहफ्फुज, नबी की नामूस को बचाना, ये हम नबी को बचाने नहीं जाते, अपना ईमान बचाने जाते हैं, अपनी आकबर बचाने जाते हैं। खुदा की कसम, जो मुस्तफा पे कट जाते हैं वो बच जाते हैं, जो कट जाते हैं वो बच जाते हैं। तो अमीर हमजा मैदान में अपने को मिटाने नहीं बचाने गए थे, हुसैन इब्ने अली अपने को कटाने नहीं उम्मत को बचाने के लिए गए थे। बचाने का मिजाज और है, दाता ने लाहौर में अपना बिस्तर बचाया पंजाब को बचाने के लिए, पाकिस्तान की धरती को पाक बनाने के लिए, हिंदुस्तान की जमीन पर खाजा ने अपनी जो अपनी अपनी कुटिया बना ली तो सिर्फ हिंदुस्तान में इस्लाम को बचाने के लिए। अपने को बचाने के लिए खाजा गए, अपने को बचाने के लिए दाता गए, अपने को बचाने के लिए औलियाए कामिलीन, उस लश्कर नूरी का नाम है जिसे खुदा ने बचाया है और जो बचकर गए हैं। अब इनसे बचने, अब इन वलियों से, इन वलियों का वफादार दोस्तों